बारिश का सीज़न आ गया है और इस सीज़न में बच्चों को सर्दी जुकाम होना लाजमी है। आयुर्वेदिक दवा जो आप अगर बच्चों को देना चाहते हैं, सेतुप्लादी चूर्ण। सेतुप्लादी चूर्ण आप 1 चम्मच लें और उतना ही उसमें हनी मिक्स करके बच्चों को थोड़ा थोड़ा करके दे सकते हैं। ये 1 साल के बच्चों के ऊपर को ही दिया जा सकता है बिकॉज उसमें हनी है। और बड़ों के लिए आप आधा आधा चम्मच हर 2 घंटे में उसे खाते रहिए। इससे किसी भी प्रकार का कफ आपको होगा तो वो ठीक हो जाएगा।